कोरोना के समय में लॉकडाउन की बात है। बहुत दिनों से एक पड़ोसी नहीं दिखे थे। मुझे लगा कहीं निपट तो नहीं गए। यही सोचकर मैं उनके घर चला गया। देखा तो उनके पैर में प्लास्टर चढ़ा हुआ था। उन्होंने मेरे कब और कैसे वाले सवालों पर रहस्यमयी मुस्कान के साथ धीरे से जवाब दिया। बोले, टेंशन मत लो, मुझे हुआ कुछ नहीं है। जब तक लॉकडाउन लगा है कहीं जाना तो था नहीं, इसलिए ऑफिस से आते वक्त पैर में प्लास्टर चढ़वा लिया था। नहीं तो तुम्हें पता ही है, पत्नी जी काम करवा करवा कर कमर तोड़ देती। अब आराम ही आराम है और सेवा भी भरपूर मिल रही है। काम करवाना तो दूर, पानी के खाली ग्लास तक को हाथ लगाने नहीं देती। ऊपर से दिन भर ये सुनने को मिलता है कि इस बहाने आपकी सेवा का अवसर पाकर मैं तो धन्य हो गई। कमाल का दिमाग पाया है बंदे ने।